हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी मस्ती। वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, लेकिन ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलता है वक्त बदलने के लिए। सबसे बड़ी से बड़ी संख्या को एचसीएफ कैसे निकालते हैं उसके बारे में जानेंगे। 3341 और 3228 का एचसीएफ कैसे निकालते हैं। सबसे पहले बड़ी संख्या लेंगे। बड़ी संख्या ये है 3341 और 3328। इसमें घटाएंगे। 11 में से 8 गया 3, 3 में से 2 गया 1, ये दोनों कट जाएगा। ऑप्शन में देखेंगे सबसे बड़ी संख्या से कौन कट रहा है, तो ऑप्शन में ये है 13, यही आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। 2189 और 2587 का एचसीएफ प्राप्त होगा। पहले सबसे बड़ी संख्या लेंगे 2587, 2189। 17 में से 9 गया तो 8 बच जाएगा। ये हो गया आपको 17 में से 8 गया 9, ये हो जाएगा आपको 5, 4, 3 हो जाएगा, ये कट जाएगा। इसके बाद आएगा 398। इसमें देखेंगे ऑप्शन में सबसे बड़ी संख्या इसे कौन कट रहा है वही लेंगे। ये हो जाएगा ऑप्शन में सबसे बड़ी संख्या है, यही हो जाएगा। ये दूसरा सवाल देखते हैं। 1757 और 2259 का एचसीएफ ज्ञात करें। सबसे बड़ी संख्या पहले लेंगे 2259, 1757। 9 में से 7 गया 2 हो गया, 5 में से 5 गया तो 0, 12 में से 7 गया तो 5, ये कट गया, 502 आ गया। और सबसे ऑप्शन में सबसे बड़ी संख्या देखेंगे जिससे जो कट रहा है, तो 251 है ना, जो 251 गुना 502, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। ये है 2349, 2835 और 3078 का एचसीएफ कैसे ज्ञात करेंगे। देखेंगे सबसे बड़ी संख्या है 3078, उसके जो आसपास वाला संख्या होगा उसी को लेंगे। तो ये 2349 नहीं होगा, 2835 है तो ये होगा 3078, 2835। तो इसका 8 में से 5 गया 3, ये हो जाएगा 7, 7 में से 3 गया 4, ये हो जाएगा 10 में 8 गया 2, ये कट जाएगा। तो इसमें 243 में देखेंगे भाग किससे लग रहा है, तो इसमें हो जाएगा 81। ये सबसे बड़ी संख्या हो जाएगा 81, तो 81 से इसका कटेगा, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। वह सबसे बड़ी संख्या जिसके द्वारा 1657 तथा 2037 को भाग करने पर शेष क्रमशः 6 और 5 रहते हैं, इसको कैसे बनाएंगे। पहले होगा 1657 है। 1657 में जो शेष क्रमशः संख्या है 6 को इसको है ना घटा देंगे, तो इसका हो जाएगा 1, 5, 1651 और दूसरा है 2037। 2037 में 5 घटाएंगे 2, 3, 0, 2, 2032। 2032 आ गया 2032, 1651, 1, 13 में से 5 गया तो 8, ये हो गया 9 में से 6 गया 3, ये कट गया 381। ऑप्शन में देखेंगे सबसे बड़ी संख्या कौन है। सबसे बड़ी संख्या हो जाएगा ऑप्शन में आपको 127। 127 से काटेंगे तो यही इसका आंसर हो जाएगा। लाइक एंड सब्सक्राइब।
करें एंड शेयर करें।